बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं अपने तमाम दोस्तों को यूट्यूब चैनल बाबर ऑटोज़ में खुशामदीद कहता हूँ। दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक है, ये आप देख सकते हैं, एक हमारे भाई हैं, दोस्त हैं, मैकेनिक है, ये भी कमाल बाइक रिपेयरिंग। इन्होंने कमेंट्स किया है कि यूरो 2 जो है, इससे साउंड से कोई फ़र्क नहीं पड़ता यूरो से। यूरो बेसिकली क्या चीज़ है, इसके ऊपर मेरी डिटेल वीडियो बनी हुई है, लेकिन सिर्फ इनके कमेंट्स का जो जवाब है वो देना चाह रहा हूँ कि पुराने मॉडल में पूछ रहे हैं कि कोई साउंड में फ़र्क नहीं पड़ता था, नए मॉडल के अंदर यूरो से कोई फ़र्क नहीं पड़ता। तो ये हमारे दोस्त और भाई से मैं यही कहूँगा, ये भी माशाल्लाह मैकेनिक हैं, नए देखने वाले हैं, जिनको नहीं पता उन सब से दोस्तों से यही अर्ज़ करूँगा कि ASV जो किट है, ये लगी हुई है ASV किट। इसका जो बेसिकली फंक्शन है, ये आप देख सकते हैं कि यहाँ से इसका जो एक एयर का जो पाइप होता है, जो यहाँ से जो सेक्शन लेती है, तो ये यहाँ जाता है। ये आप देखें तो ये लगी हुई, ये आप देखें तो इसके अंदर आप कार्बन देख सकते हैं कि कितना कार्बन है इसके अंदर। और यहाँ से तो दोस्तों, ये आप देख सकते हैं कि यहाँ से जो इसका जो एयर का जो टॉप कवर थे, टेबिट कवर थे, जो यहाँ से इसकी जो गैस आती है, ये आप देखें तो ये टेबिट कवर थे ASV किट में जाता है। और यहाँ से इसकी एक जो लाइन है, ये इसके हेड के अंदर होती हुई यहाँ पर इसके अंदर यहाँ पर एक होल है सिलेंसर के नीचे, यहाँ से इसकी जो एयर है वो यहाँ पर इसको जो है वो ज़ाया करता है। ये आप इसके अंदर देखें कार्बन वगैरह कितना है। और अगर इनको ये लगता है कि इससे अगर साउंड में कोई फ़र्क नहीं पड़ता, तो इन भाई और दोस्त से मैं यही कहूँगा कि ये आप ASV किट की ये पाइप अगर ये वाला हटाएँगे तो आपको वाज़ेह फ़र्क नज़र आ जाएगा। इसके अलावा ये वाला पाइप भी बड़ा वाला आप हटाएँगे तो यहाँ से भी आपको वाज़ेह फ़र्क मिल जाएगा। इसके अलावा आप जो इन्होंने जो दोस्तों ने पूछा है कि जो पुराने मॉडल है उसके अंदर तो ASV किट नहीं थी, उसका साउंड तो अच्छा था। तो बिल्कुल उसका साउंड अच्छा था, क्योंकि उसके अंदर ये एयर की जो जगह है दोस्तों, ये नहीं होती थी। इसकी बेसिकली जो गैसेस होती हैं, जो पेट्रोल का कच्चा धुआं और जो गैसेस होती हैं, ये सारी गैसों को जो है यहाँ से सिलेंसर से खारिज करता है। तो इसका ASV किट का ये मकसद है। लेकिन इसके अंदर अगर कोई भी कहीं भी कार्बन आ जाएगा, कोई भी इसकी डिस्टर्ब हो जाएगी, यहाँ पर अगर कार्बन वगैरह इसके चौक हो जाएगा, तो इससे साउंड में बिल्कुल फ़र्क पड़ता है। क्योंकि ये जो है ये ASV किट के अंदर इसमें सारा सिस्टम दिया हुआ है। इसका साउंड का सिस्टम जब बंद हो सकता है, पुराने मॉडल वाला जब हो सकता है, जब आप इसको यहाँ से बंद कर दें। अक्सर जो है वो दोस्त हमारे यहाँ से बंद भी कर देते हैं। अगर यूरो वगैरह ये ASV किट ख़राब हो जाए तो यहाँ पर रबड़ रख के इसको बंद कर देते हैं, ये बिल्कुल इसको पैक कर देते हैं। तो उससे फिर ये जब ये वाला होल हम बंद कर देंगे, पैक कर देंगे, तो इसका फंक्शन जो है बिल्कुल ख़त्म हो जाएगा। उसके अलावा जो इसके कार्बोरेटर से यहाँ से जो फ्लैंज के अंदर से जो इसका एयर का पाइप जा रहा है फ्लैंज से ASV किट में, ये भी आप बंद कर देंगे तो भी इसका फंक्शन ख़त्म हो जाएगा। फिर साउंड इसका प्रॉपर और पुराने मॉडल जैसा हो जाएगा। फिर यह किट जो है ASV किट काम करना बंद कर देगी। आप इसको ट्राई करना हो तो लाजमी कोई ना कोई ये पाइप एक हटा के आप देख लें, आपको आइडिया हो जाएगा। साउंड भी फटफटा सा आ जाएगा और बाइक जो है स्लो में भी नहीं खड़ी होगी और बाइक में भारीपन भी होगा और बाइक में जो हल्कापन होता है वो सब ख़त्म हो जाएगा। तो दोस्तों, ये थी जो भी हमारे मैकेनिक दोस्त हैं जो काम सीख रहे हैं, या जो हमारे जो नासमझ दोस्त हैं जो पूछते हैं सवाल, बिल्कुल आप पूछें। इसका जो है यह फ़र्क होता है। ASV किट जो है वो इस तरीके से काम करती है। इसकी मुकम्मल डिटेल वीडियो मेरे चैनल पर मौजूद है। मैं कोशिश करूँगा उसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन में डाल दूँ कि इसको वॉश कैसे करते हैं, साफ़ कैसे करते हैं, और ये लाइन वगैरह कैसे कैसे बंद होती, कैसे खोलते हैं। तो ये ASV किट का जो है ये मकसद होता है। अगर इसमें से कोई भी चीज़ इसमें से हटा देंगे, कम कर देंगे या चौक हो जाएगी, तो लाजमी उसमें फ़र्क पड़ता है। तो दोस्तों, मिलते हैं एक नई वीडियो में। जब तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।